एक दिन एक हरा तोता बहुत गर्म रेगिस्तान में उड़ रहा था। प्यास से उसकी हालत खराब हो रही थी। तभी उसे रेत पर एक छोटा गुलाबी तोता मिला जो थककर बेहोश पड़ा था। हरा तोता उसे उठाकर अपने घोंसले की ओर ले गया, जहां थोड़ी छाया और ठंडी हवा थी। उसने पास की एक सूखी सीप को उठाया और दूर की झील से कई बार उड़कर पानी लाकर उसमें भर दिया। धीरे धीरे गुलाबी तोता जागा और सीप से पानी पीने लगा।